الله الرحمن الرحيم شهر رمضان شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن القرآن هدى للناس الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم یہ 21ویں پارے کی مختصر سی یہ تفسیر یا مختصر خلاصہ جو بھی کہہ لیجئے وہ آپ لوگوں کو سنایا جا رہا ہے یہ 21ویں پارے کی شروعات جو ہو رہی ہے سورۃ العنکبوت کی آیت ہے اللہ رب العالمین نے فرمایا اتلو ما اوحی الیک من الکتاب واقم الصلاۃ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر ولذکر اللہ اکبر واللہ یعلم ما تصنعون جو کتاب آپ کی طرف وحی کی گئی ہے اسے پڑھیے اور نماز قائم کریں یقیناً نماز بے حیائی اور برائی سے روکتی ہے بے شک اللہ کا ذکر بہت بڑی چیز ہے تم جو کچھ کر رہے ہو اس سے اللہ خبردار ہے۔ اس آیت کے اندر بہت اہم بات اللہ تعالیٰ نے کی ہے، ویسے قرآن مجید کی ساری باتیں اہم ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے کہا نماز کو قائم کرو۔ نماز انسان کو بے حیائی کے کاموں سے، برائی کے کاموں سے، فحاشی کے کاموں سے نماز روک دیتی ہے۔ آج ہم میں سے کتنے لوگ ہیں نماز تو پڑھتے ہیں لیکن ساتھ میں ساری برائیاں بھی کرتے ہیں، نماز تو پڑھتے ہیں لیکن ویسی ہی غلطیاں کرتے ہیں، نماز تو پڑھتے ہیں فحاشی کے ویسے ہی کام چلتے ہیں۔ اللہ کہہ رہا ہے کہ نماز بے حیائی برائی سے روکتی ہے، اور آج ہم نماز بھی پڑھتے ہیں غلط کام بھی کرتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ قرآن کی بات غلط نہیں ہے، نماز جس طرح پڑھنی چاہیے اس طرح پڑھ نہیں رہے ہیں، جس طرح اللہ رب العالمین سے ڈرتے ہوئے نماز کی ادائیگی کرنی چاہیے اس طرح نماز کی ادائیگی نہیں ہو رہی ہے۔ اسی لیے نماز کا جو فائدہ ہوتا ہے نا وہ فائدہ حاصل نہیں ہوتا ہے۔ اور نماز، اللہ کا ذکر، یہ سب سے بڑھ کر ہے، بات جان لیجیے، سب سے بڑھ کر اللہ رب العالمین کا ذکر ہے۔ ایک واقعہ آپ لوگوں کو سناؤں، صحیح حدیث کے اندر یہ واقعہ ذکر کیا گیا ہے۔ مرثد بن ابی مرثد، ایک صحابی، یہ چوری وغیرہ کیا کرتے تھے، اسلام لانے سے پہلے چور تھے، یوں کہہ لیجئے کہ ڈاکو تھے۔ یہ اسلام قبول کیے، اسلام قبول کرنے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کوئی کام دیجئے مجھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا ہوگا کہ بھائی کیا کام کرتے تھے، بتایا انہوں نے کہ میں چوری کیا کرتا تھا، ڈاکے ڈالا کرتا تھا، یہی سب میرا پیشہ تھا، یہی کام تھا۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جاؤ، تمہارے لائق ایک کام ہے۔ کہا کون سا کام؟ کہا کام یہ ہے کہ مکہ کے اندر کچھ مسلمان اسلام لانے کی وجہ سے قید ہیں، مکہ والے ان کو گھر میں اوپر بند کر کے رکھے ہیں، باندھ کر کے رکھے ہیں، اور تم پہلے سے ماہر ہو یہ چھت وغیرہ چڑھنا، چپکے سے کوئی چیز نکالنا، یہ تو پہلے سے تم فاسٹ ہو اس میں، تو جاؤ تمہارے لائق بہترین کام ہے، ان تمام بندوں کو چھڑا کر کے لے کر کے آؤ۔ اب یہ صاحب مرثد بن ابی مرثد نکل گئے مکہ، چاندنی رات تھی اور یہ پتہ لگا لیے تھے کہ مسلمانوں کو کہاں قید کر کے رکھا گیا ہے، کس گھر کے اندر۔ اب اس گھر کے آس پاس ہی مڈلا رہے تھے کہ تھوڑی رات اور ہو جائے تو اپنا کام شروع کرتا ہوں۔ اتفاق سے اسلام لانے سے پہلے ایک عورت سے ان کے تعلقات تھے، اب لمبے چوڑے یہ تھے، عورت نے پہچان لیا وہی صاحب ہیں، بھاگ کر کے آئی، کہنے لگی ارے اتنے دنوں کے بعد تم کہاں چلے گئے تھے، آؤ چلو بیٹھ کر باتیں کرتے ہیں۔ تو انہوں نے کہا نہیں میں خاص کام سے آیا ہوں۔ اس نے کہا ارے پہلے تو کبھی ایسا نہیں جھڑکتے تھے مجھے، اور اب مجھے دور بھگا رہے ہو، مجھے ڈانٹ رہے ہو، اس سے دوری بنائے ہوئے کیوں آخر؟ تو کہا بی بی جی اب یہ ہاتھ گناہ نہیں کر سکتے کیونکہ ان ہاتھوں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ تھام لیا ہے، میں مسلمان ہو گیا ہوں۔ دیکھیے فرق،
है ना, मैं इस्लाम कबूल कर लिया हूं, अब गलत काम नहीं कर सकता मैं। तो कहा अच्छा, तो मैं जानती हूं तुम किस काम से आए हो, वो समझ गई। कहा तुम उन लोगों को छुड़ाने आए हो ना, अब भी अगर मेरी बात नहीं माने तो अभी मैं चीख मार दूंगी, शोर कर दूंगी और सारे लोग जान जाएंगे कि तुम इनको छुड़ाने के लिए आए हो, तुम्हारा पूरा काम खराब हो जाएगा। उन्होंने कहा कुछ भी कर लो, मैं जो है तुम्हारी बात मानने वाला नहीं। उसने कर दिया अपना काम, शोर कर दिया, ये भाग करके जा करके, पहले भी छुपने में माहिर थे, उनका रोजाना का पेशा वही था, छुप गए जा करके एक जगह, और उसके बाद जो है लोग ढूंढे इधर उधर नहीं मिले, बाद में फिर आ करके अपना काम मुकम्मल करके लेकर के गए। इससे बताना क्या चाहता हूं इस वाक्य से कि देखिए नमाज क्या फायदा देती है, इस्लाम आदमी जब कबूल करता है तो उसके अंदर कैसा बदलाव आता है। अब हम लोग क्या है मालूम, खानदानी मुसलमान है ना, इसलिए इस्लाम की वैल्यू हमारे पास नहीं है। जब इस्लाम खोले, जब आंखें खोली हमने तो इस्लाम के दायरे में थे, अम्मी अब्बू मुसलमान थे, इस्लाम घराने में थे, सब कुछ इस्लाम जैसा, इसलिए अहमियत नहीं पता। जो लोग मेहनत करके, जैसे सहाबे किराम थे, तकलीफें झेल करके ईमान कबूल करते थे, बड़ी बड़ी कुर्बानियां देते थे उसके वास्ते, उनको पता था कि इस्लाम की वैल्यू क्या है, इस्लाम की अहमियत क्या है। आजकल हमारे पास सब कुछ आसानी से मिल जा रहा है, जिसकी वजह से उसकी अहमियत का पता हमें नहीं। तो नमाज इंसान को बेहयाई से, बुराई के कामों से रोकती है। उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आगे सूरतुल अनकबूत के अंदर आयत नंबर 56-57 उसके बाद की जो आयात हैं उसमें जिक्र किया है कि अगर तुम कहीं ऐसी जगह रहो कि जहां तुम्हें इबादत ना करने दिया जाए, यानी जबरदस्ती तुमसे शिर्क करवाया जाए, तुम कमजोर हालत में वहां पर हो, मुकाबला नहीं कर सकते, जैसे मुसलमान मक्का के अंदर थे वो सिचुएशन हो, और इसी तरीके से तुम्हें इबादत से रोका जाए, इसी तरीके से तुम्हारे ऊपर दबाव डाला जाए गलत काम करने पर, तो ऐसी जगह से हिजरत कर लेना चाहिए। आज भी ये हुक्म मौजूद है, ऐसी जगह से हिजरत कर लेना चाहिए। अल्लाह ने फरमाया या इबादी अल्लदीना आमनू इन्ना अर्दी वासियतुन फइय्याया फअबुदून, ऐ मेरे ईमान वाले बंदो, मेरी जमीन बहुत कुशादा है, सो तुम मेरी ही इबादत करो। मेरी जमीन बहुत कुशादा है, यानी एक जमीन पर अगर तुम्हें इबादत से रोका जा रहा है तो इसका मतलब ही नहीं कि नहीं भाई यहां तो करने नहीं दे रहे ना, दूसरी जमीन कुशादा, मेरी जमीन जहां जाओ लेकिन इबादत तो करना ही करना है। मुसलमान कैसे, हालात कैसे थे, मुसलमान क्या किए, कितनी तकलीफें बर्दाश्त किए, मुसलमान एक जगह से छोड़ करके सब कुछ दूसरी जगह गए इस्लाम के खातिर, है ना, इस्लाम के खातिर। आज ये चीज मुश्किल जरूर है, लेकिन आदमी कोशिश करे और आखिरत का तलबगार हो, दुनिया कुछ भी नहीं चाहिए, आखिरत के बारे में सिर्फ जैसे साहबे कराम सोचते थे, तो ये चीज ज्यादा मुश्किल नहीं है। हाँ, अपने आप में हर चीज मुश्किल होती है, लेकिन जितना ज्यादा ईमान इंसान के पास रहेगा वैसे ही इम्तिहानात आसान उसको नजर आएंगे। अच्छा, अब कोई आदमी ये भी सवाल कर सकता है कि भाई देखो, अब सब कुछ छोड़ करके जाएंगे तो फिर बच्चों का क्या होगा, इतना अच्छा कारोबार यहां पर था, यहां घर था, यहां फला था, सब कुछ छोड़ करके हिजरत। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन तमाम बातों का जवाब दिया। अल्लाह ने फरमाया कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत थुम्मा इलैना तुरजाउन, हर जानदार मौत का मजा चखने वाला है और तुम सब हमारी तरफ लौट कर जाओगे, हमारी तरफ लौट कर तुम सबको आना है, हर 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 शख्स को। देखो तुम डर रहे हो मौत से, मौत तो एक वक्त आनी है, तुम सबको आना है। और दुनियादारी, दुनियादारी तुम सोच रहे हो, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा, देखो अगली आयत के अंदर, आयत नंबर 64 के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया वमा हादिल हयातुद दुनिया इल्ला लहव व लईब, और दुनिया की ये जिंदगानी तो महज खेल तमाशा है, दुनिया कुछ भी नहीं है, अलबत्ता आखिरत के घर की जिंदगी ही हकीकी जिंदगी है, काश ये जानते होते। यानी तुम दुनिया के बारे में ज्यादा सोच रहे हो, यहां तुम्हारी आखिरत बर्बाद हो रही है उसके बारे में नहीं सोच रहे हो, दुनिया की जिंदगी तो बस यूं ही है, असल जिंदगी तो आखिरत है, आखिरत की जिंदगी ही असल है। और रोजी रोटी की जहां तक बात है वकअय्यिम मिन दाब्बतिन ला तहमिलु रिस्क़हा अल्लाहु यरज़ुक़ुहा व इय्याकुम, और बहुत से जानवर हैं जो अपनी रोजी उठाए नहीं फिरते, ऐसा नहीं रहता कि उन जानवरों के पास, उन परिंदों के पास रोजी जैसे इंसानों के पास राशन घर में मौजूद ऐसे मौजूद रहता है, बस अल्लाह भरोसे निकलते हैं और खा पी करके वापस आते हैं। अल्लाह ने यह बात क्यों कही, इसलिए यह बात कही अल्लाह ने
कि देखो जब अल्लाह उनको रोजी देता है तो क्या अल्लाह तुम्हें रोजी नहीं देगा? तुम रोजी के बारे में सोच रहे हो? उन सबको और तुम्हें भी अल्लाह ताला ही रोजी देता है, अल्लाह ने जवाब दे दिया। तो ये जो हिजरत के सिलसिले में सवालात ज़हन के अंदर आते हैं, अल्लाह ने उन तमाम सवालात का यहां पर जवाब दिया है कि जब ऐसा हो जाए कि तुम्हें शिर्क पर मजबूर किया जाए, इबादत बिल्कुल ना करने दिया जाए, जैसे सहाबे किराम की सिचुएशन थी मक्का के अंदर, तो फिर ऐसी सूरत में मुकाबला जब नहीं कर सकते तो फिर वहां से हिजरत करना है, दूसरी जगह चले जाना है। और जहां तक रोजी की बात है वो अल्लाह रब्बुल आलमीन की जिम्मे है, हाथ पर चलाओगे अल्लाह रोजी देगा। इसलिए कि इस दुनिया के अंदर कितने जानदार ऐसे हैं, जानवर ऐसे हैं, परिंदे ऐसे हैं, उनके घर में राशन नहीं रहता है, उनको पता नहीं रहता है कि कहां से रोजी मिलने वाली है, बस अल्लाह भरोसे निकलते हैं और शाम को खा पी करके वापस आते हैं। अभी आप देखो सुबह सुबह परिंदे है ना निकलते हैं अपने अपने घोंसलों से, और शाम को देखो रिटर्न होते हैं, वापस होते हैं, उनके पेट भरे होते हैं। हालांकि उनको नहीं पता कि मुझे कहां जाना है, हालांकि उनको नहीं पता मुझे क्या करना है, लेकिन सब कुछ अल्हम्दुलिल्लाह उनको पता होता है उसके बारे में। उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह अर-रूम, बड़ी प्यारी सूरह है सूरह अर-रूम, इतनी प्यारी सूरह है सूरह अर-रूम कि वाकई में सूरह अर-रूम का के बारे में जानिए, शान नुज़ूल इसका जानिए, किस सिचुएशन में जो है अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसको नाजिल किया था, कब नाजिल किया था। देखो मक्की दौर जो है यानी मक्का का, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तबलीग करना शुरू किए थे, सहाबे किराम की हालत भी मजबूत नहीं थी है ना, बहुत सताए जा रहे थे, तो अल्लाह ताला ने ये सूरह नाजिल की और इसके अंदर कहा अलिफ लाम मीम गुलिबतिर रूम, रूमी मगलूब हो गए हैं, फी अदनल अर्ज़ी वहुम मिन बादी गलबिहिम सयगलिबून, नजदीक की जमीन पर और वो मगलूब होने के बाद अनकरीब गालिब आ जाएंगे। रूमी लोग अभी मगलूब हो गए हैं, हार गए हैं, लेकिन अनकरीब जल्द ही वो लोग गालिब आ जाएंगे, जीत जाएंगे। फी बिज़ सिनीन, चंद सालों में ही, लिल्लाहिल अम्रु मिन क़ब्लु व मिन बादु, इससे पहले और इसके बाद भी अख्तियार अल्लाह ताला ही का है। उस रोज मुसलमान शादमा होंगे, खुश होंगे। अभी आप लोगों को ये बात समझ में नहीं आई होगी, अब मैं समझाता हूं आप लोगों को बात क्या है। मक्का के अंदर सहाबे किराम, वो इब्तदाई दौर चल रहा था, उस वक्त दुनिया के अंदर दो सुपर ताकतें थीं, रूम और ईरान। रूम के लोग मजहबी तौर से देखा जाए तो अहले किताब थे, ईसाई थे रूम के लोग, यानी वही को, रिसालत को, नबियों को वो लोग मानते थे रूम के लोग। ईरान के लोग आतिश परस्त थे, मतलब देवी देवताओं, आग की पूजा करते थे। तो रूम वाले, दोनों में जंग चल रही थी, रूम में ईरान में, और रूमी हार रहे थे, यहां तक कि रूम का बड़ा हिस्सा ईरान ले गया, ईरान काबिज हो गया। रूम वाले हारते जा रहे थे, हारते जा रहे थे, हारते जा रहे थे, बस कोने पर आ गए थे सिमट करके, पूरा मुल्क समझ लीजिए ईरान वाले जीत चुके थे, वहां का बादशाह पूरा फतेह कर चुका था ईरान रूम को। मक्का वाले खुश हो रहे थे, क्यों? क्योंकि ईरान मजहबी तौर से आतिश परस्त, देवी देवताओं इन सबको पूजने वाले, और मक्का वाले भी वही करने वाले, तो इसीलिए वो हम मजहब बोल करके खुश हो रहे थे कि देखो हम, हमारे जैसे जो लोग हैं वो लोग जीत रहे हैं। और मुसलमान लोग जो है दुखी हो रहे थे, क्यों? क्योंकि रूम हार रहा था, रूम वही को, रिसालत को, नबियों को वो लोग तो मानते थे इतना, तो इसीलिए जो है मुसलमान चाहते थे रूम जीते, मगर रूमी लोग हार रहे थे और मुशरिकीन जो है खुश हो रहे थे ईरान के जीतने पर। अल्लाह ने ये सूरत नाजिल की उस सिचुएशन में जबकि रूम बिल्कुल हार रहा था, यहां तक कि बिल्कुल सफाया होने के करीब था रूम का, सब कुछ चला जाए रूम का। उस सिचुएशन में अल्लाह ने यह सूरत नाजिल की और कहा रूमी मगलूब हो गए हैं, अभी रूम के लोग अभी हार गए हैं, लेकिन अनकरीब वो लोग जीत जाएंगे। फी बिज़ सिनीना, चंद सालों में, है ना, बिज़ असल में कहते हैं अरबी के अंदर 3 से 9-10 तक की गिनती को, यानी चंद सालों में, 10 साल के अंदर ही है ना, 8 साल 9 साल 10 साल के अंदर ही फिर ये लोग जीत जाएंगे। तो मुशरिकीन कहने लगे ये देखो रूमी तो पूरा हार चुके हैं रूम के लोग, और यहां तुम्हारे नबी बता रहे हैं कि अल्लाह ने सूरह नाजिल की है उसमें कहा है कि रूमी लोग जो है जीत जाएंगे। अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला ने बोले हाओ
हमारे नबी बोले हैं कुरान में है तो वाकई में ऐसा होगा, चलो शर्त चाहे लगा लो। तो अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला ने बोले 5 साल के अंदर, 5 साल के अंदर रूम के लोग फिर से जीत जाएंगे, देखना 5 साल के अंदर। और वो शर्त लगा लिए और आप सल्लम के पास आए, बोल दिए कि या रसूलुल्लाह सल्लम 5 साल का शर्त लगा करके आया हूँ, 5 साल के अंदर रूम के लोग जीत जाएंगे, ऐसा बोल करके आया हूँ। तो आप सल्लम ने कहा नहीं नहीं तुमने गलत किया है, जाकर अभी वक्त और बढ़ा करके आओ, वक्त और बढ़ा करके आओ, इसलिए कि बिजा का जो लफ्ज आता है वो 3 से 9 साल 10 साल के लिए बोला जाता है। अल्लाह ताला ने मुद्दत मुतय्यन नहीं की है, लेकिन एक ऐसा लफ्ज अल्लाह ताला ने इस्तेमाल किया कि उससे समझ में आता है, इसीलिए जाकर वक्त बढ़ा कराओ। तो गए इन्होंने वक्त बढ़ा लिए और अल्हम्दुलिल्लाह फिर तकरीबन 7-8 सालों के अंदर, उसके बाद 7-8 साल के बाद जो है रूम का बादशाह जो था वो ख्वाब गफलत से बेदार हुआ और वो डर की दुनिया से बाहर आया। उसने भी सोचा बस बहुत हो गया है ना, हमको हार पर हार मिल रही है, अपने भगोड़े फौजियों को इकट्ठा किया, जोश के साथ हिम्मत के साथ हमला किया और हमला करते करते पूरा मुल्क फतेह किया, यहां तक कि ईरान में भी घुस गया। अल्लाह ताला ने जो पेशीन गोई की थी वो पूरी हुई। और जानते हैं ये कब हुआ? जंगे बदर वाले दिन, जिधर मुसलमान जंगे बदर जीते और उधर रूम के लोग वो लड़ाई जीते, मुसलमानों को डबल खुशी हुई कि अल्लाह ताला की पेशीन गोई पूरी हुई है ना, पेशीन गोई पूरी हुई अल्लाह रब्बुल आलमीन की, क्योंकि जंगे बदर हिजरत के दूसरे साल हुई थी ना, और ये बिल्कुल हुई आखिरी आखिरी अय्याम में सूरह नाजिल हुई थी 4-5-6 साल पहले। तो इधर बदर की लड़ाई जीते मुसलमान और उधर जो है रूम वाले वो लड़ाई फतेह कर लिए, तो हर लिहाज से जो है मक्का वाले हार गए। यानी मक्का वाले बोल रहे थे ऐसा हो ही नहीं सकता, वो भी हो गया और जंगे बदर के अंदर है ना उनकी शिकस्त हुई, उनकी हार हुई है ना। तो सूरह रूम के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसी बात का तस्करा किया है इब्तिदाई आयतों के अंदर। अब बात समझ में आ गई होगी जो मैंने तर्जुमा किया। फिर उसके बाद सूरह रूम में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आयत नंबर 7 के अंदर एक बात कही है, यालमूना ज़ाहिरम मिनल हयाति दुनिया व हुम अनिल आखिरति हुम गाफिलून, वो तो सिर्फ दुनियावी जिंदगी के जाहिर को ही जानते हैं और आखिरत से तो बिल्कुल ही बेखबर हैं। कुछ लोग दुनिया के अंदर होते हैं ना, दुनिया को हासिल करने के लिए हर चीज सीखते हैं लेकिन आखिरत को बनाने के लिए कुछ नहीं सीखते। दुनिया के अंदर उनको कारोबार करना नहीं आता है, ट्रेनिंग लेंगे, कंप्यूटर चलाना नहीं आता है उसको सीखेंगे, गाड़ी चलाना नहीं आता है उसको सीखेंगे, यानी दुनिया हासिल करने के लिए, दुनिया जो जाहिर नजर आती है उसको हासिल करने के लिए वो मेहनत करेंगे लेकिन दीन वो दूसरों के भरोसे पर, वो उसको नहीं सीखेंगे। जिससे आखरत बनती है, जिससे आखरत संवरती है उसके बारे में कोई मेहनत नहीं करेंगे, उसको दूसरों पर छोड़ देंगे। और बसा औकात ये भी बहुत सारे लोग कहते हैं कि देखो भाई जितना ज्यादा इल्म हासिल करोगे उतना ज्यादा सवाल होगा, इसीलिए कम इल्म कम सवाल, इसीलिए सबसे ज्यादा पूछताछ मौली साहब लोगों से होगी क्योंकि सबसे ज्यादा इल्म उन्हीं के पास होता है। जब इतना दिमाग में बात आ गई है तो अल्लाह ताला नहीं सुन रहा है, अल्लाह ताला दिल की बात नहीं जानता है, अल्लाह ताला जो है नहीं पूछेगा कि दुनिया के बारे में पूरा दिमाग इस्तेमाल करते थे और दीन के बारे में कुछ भी नहीं। हाँ, दीन के बारे में कुछ भी नहीं, दुनिया के बारे में सही क्या है गलत क्या है किसमें फायदा किसमें नुकसान तो दिन भर दिमाग लगाते थे, और दीन में क्या सही क्या गलत है उसको देखने की जरूरत नहीं है। बस मौली साहब बोल दिए ना, अब उनके ऊपर है, सही हुआ तो उनको फायदा है, गलत हुआ तो उनको अजाब है, उन्होंने बोले ना मैं किया। अच्छा, दुनिया के बारे में कोई बोलता था तब नहीं मानते थे, तब उसकी तहकीक करते थे, नहीं भाई 10 लोगों से पूछना उसके बाद उस कारोबार में हाथ डालना, उसको फौरन नहीं मान लेते। और दीन की बात आई तो दूसरों पर डिपेंड करके, उनके ऊपर है, उन्होंने गलत बोले तो उनको अजाब मिलता। क्या अल्लाह ताला ये दिल की बातों को नहीं जानता है? अगर ऐसा हो जाए कि किसी कोई कहे कि मुझे इल्म बिल्कुल भी नहीं है इसलिए अल्लाह ताला मुझे पूछेगा ही नहीं, तो ऐसा बोले तो काफिर लोग तो ऐसे बच जाएंगे, लोग बोलेंगे मुझे तो कुछ भी नहीं मालूम है। नहीं, काफिर ना पूरे जो अल्लाह ताला को नहीं मानते वो लोग सीधे सीधे बोलेंगे मुझे तो कुछ भी नहीं मालूम, इल्म भी मुझे नहीं मालूम है। नहीं, तो ये बात बिल्कुल गलत है। फिर उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने जिक्र किया है एक अजीम निशानी, बार बार इसका तस्करा आता है क्योंकि देखो जिंदगी मुकम्मल इसी चीज से होती है, इसीलिए इसका तस्करा बार बार आता है। कुरान मजीद देखो, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क्या किया सूरह रूम की आयत के अंदर,
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. और उसकी निशानियों में से है कि तुम्हारी ही जिंस से बीवियां पैदा की, हाँ वो भी इंसान, हम भी इंसान, ताकि तुम उनसे आराम पाओ. उसने तुम्हारे दरमियान मोहब्बत और हमदर्दी कायम कर दी. मुअद्दतन मोहब्बत व रहमा तड़प, है ना, जरा सा सर में दर्द हो जाए तो परेशान हो जाते हो, क्यों दर्द है, हॉस्पिटल लेकर के चले हैं. अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ये तड़प, ये मोहब्बत अल्लाह ताला की तरफ से एक रहमत, एक देन है, अल्लाह ताला ने दिया है. ये मोहब्बत अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दिया है जो निकाह के जरिए से आता है. अल्लाह ने कहा यह भी अल्लाह की निशानियों में से निशानी है. हाँ, ये मोहब्बत पैदा कर देना ये भी अल्लाह की निशानियों में से एक निशानी है, निकाह के जरिए से, है ना. जो बगैर निकाह के लोग रहते हैं ना, बगैर निकाह के आपस में रहते हैं, वो दरअसल हवस को सुकून देता है. और निकाह के जरिए से जो साथ में रहते हैं सही तरीके से, निकाह के जरिए से, उससे दिल और रूह को सुकून मिलता है ना, दिल को और रूह को सुकून मिलता है. ये अल्लाह की अजीम कुदरत है. आगे भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुदरतों का तस्करा किया. अल्लाह ने फरमाया वमिन आयातिही خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. उसकी कुदरत की निशानियों में से आसमानों और जमीन की पैदाइश है. आसमान जमीन पैदा करना, जरा सोचो किस तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आसमान पैदा किया. सितारे पूरे लगे हुए हैं, है ना, ऐसा लगता है आसमान वहां जाकर के 4-5 किलोमीटर दूर पर गिरा होगा, जमीन से टच होगा. वहां जाकर देखो तो और उधर ऐसा लग रहा है कि वहां जाकर के टच होगा जमीन से, है ना. कोई पिलर नहीं, कोई खंबा नहीं, संभाले हुए. और इंसान को यकीन भी है कि मेरे ऊपर गिरेगा नहीं, है ना. ख्याल भी नहीं आता कि इतना बड़ा है, कुछ पिलर उधर दिखाई नहीं दे रहा है, कहीं मेरे ऊपर गिर ना जाए. अल्लाह ताला ने वो एक हिम्मत इंसान के अंदर डाल दिया है कि इंसान जानता है कि जो है कोई है जो इसको संभाले हुए. एक मुसलमान अच्छी तरह जानता है मेरा रब, मेरा खालिक, मेरा मालिक जिसने दुनिया बनाया है वो इसको संभाले हुए. जमीन को किस तरीके से बिछा दिया, बैलेंसिंग के वास्ते जगह जगह पहाड़ बना दिए, है ना, बैलेंस रहे जमीन को. फिर उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया और तुम्हारी जबानों और रंगतों का इख्तलाफ भी उसकी निशानियों में से है. दानिशमंदों के लिए, अक्लमंदों के लिए इसमें यकीनन बड़ी निशानियां हैं. हाँ, इंसान सब हैं लेकिन देखो कोई अजीब सी शक्ल का थोड़ा होता है, नाक चिपटी सी, फेस बड़े बड़े, कोई बहुत लंबे लंबे होते हैं किसी किसी जगह के, किसी किसी जगह के थोड़ा छोटे छोटे होते हैं, है ना. चीनी अलग टाइप के हैं, सूडानी अलग टाइप के हैं, इंडियन में मिक्सचर बुरा है, मौजूद हैं. सऊदी के लोग थोड़ा अलग हैं, अमेरिका के लोग थोड़ा अलग हैं, किसी के बाल थोड़ा अजीब टाइप के हैं, किसी के बाल थोड़ा अलग टाइप के हैं. सब आदम अलैहिस्सलाम की औलाद. लेकिन अल्लाह ने फरमाया तुम्हारी जबानों और रंगतों का इख्तलाफ भी उसकी निशानियों में से. सबकी जबानें अलग अलग हैं, रंगत अलग अलग है. सब इस पर इंसान अगर गौर करे ना, फिक्र करे, तो उसको खुद पता चल जाए कि कोई है जो सब कुछ करने वाला है. ये इंसान नहीं करता है बल्कि कोई है जो करने वाला है. और जो करने वाला वो कौन है, वो अल्लाह रब्बुल आलमीन है. अल्लाह की कुदरत का एहसास होगा उसे कि कितना अजीम है हमारा रब. फिर उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने शिर्क के ताल्लुक से बात की है और ऐसी मिसाल दी है शिर्क पर, शिर्क के रद्द पर अल्लाह ताला ने ऐसी मिसाल दी है कि पूछिए मत. अल्लाह ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए एक मिसाल खुद तुम्हारी ही बयान फरमाई है. तुम अपने अंदर वो मिसाल देख लो. तुम मेरे साथ शरीक करते हो, मेरा पार्टनर बनाते हो, मेरा साझी बनाते हो. तुम अपने अंदर एक चीज गौर कर लो, देख लो, तो मेरा पार्टनर मेरा साझी कभी नहीं बनाओगे किसी काम में. और वो मिसाल अल्लाह ने क्या दी है, अल्लाह ने कहा मैं खुद मिसाल दे रहा हूं तुम्हारे अंदर, तुम खुद देखो. क्या जो कुछ हमने तुम्हें दे रखा है क्या उसमें तुम्हारे गुलामों में से भी कोई तुम्हारा शरीक है? तुम हो, तुम्हारा एक गुलाम है, है ना. तो क्या तुम अपने गुलाम को इसमें अपनी प्रॉपर्टी में शरीक मानते हो कि मेरा गुलाम है ना, मेरा गुलाम है तो इसमें से इतनी जायदाद मेरे गुलाम की, क्या मानते हो? बिल्कुल भी नहीं, कोई नहीं मानता. नौकर नौकर है, गुलाम गुलाम है. और नौकर क्या, गुलाम जिसको खरीदा है, बिल्कुल भी नहीं. अल्लाह ताला वही समझाना चाह रहे हैं.
फिर मैंने तमाम लोगों को पैदा किया है, ये सारे मेरे बंदे हैं, सारे के सारे मेरे बंदे हैं, और उन बंदों को उठाकर मेरा पार्टनर बना दे रहे हो तुम। बता दे रहे हो कि शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह भी मुर्दों को जिंदा किया करते थे। शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह फरिश्तों को पकड़ लिए, उनको जो है छोड़ ही नहीं रहे थे। फला बाबा लड़का दे दे रहे, फला बाबा ये कर दे रहे। हाँ, जिसको मैंने खुद पैदा किया उसको मेरे बराबर लाकर ठहरा दे रहे हो, मेरे कामों में उसका शरीक कर दे रहे हो। ये अल्लाह ताला यहां फरमा रहे कि जब तुम अपने गुलाम को अपनी जायदाद में हिस्सादार नहीं बना सकते हो तुम, हाँ कि भाई ये गुलाम है, ये मेरा नौकर है, मेरा प्रॉपर्टी का हिस्सेदार कैसे बन सकता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जिसको पैदा किया, गुलाम तो तुमने सिर्फ खरीदा है, उसकी जिंदगी तुमने नहीं दी है, लेकिन मैंने तो जिंदगी दी है, मैंने उसको पैदा किया है, मैंने दुनिया के अंदर उस शख्स को भेजा है और उसको तुमने मेरे काम में शरीक बना दिया, साझी बना दिया। ये अल्लाह ताला समझाना चाह रहा है। काश कि लोग कुरान मजीद को गौर से पढ़ते, समझ कर पढ़ते, तो अल्लाह ने हर सवाल का जवाब इस कुरान मजीद के अंदर दिया है। लेकिन लोग क्या है, अरबी सिर्फ पढ़ लेते हैं और फिर उसके बाद अल्लाह ताला ने कहा क्या है उसको जानने की कोशिश नहीं करते। कोई जानना भी चाहता है तो फिर कुछ लोग आ जाते हैं बीच में, कह देते हैं कि इसको समझने के लिए 18 उलूम चाहिए। वो आदमी वैसे डर जाता है, 18 उलूम कौन जाएगा सीखने के लिए, इसलिए जान दो बस वही अरबी इबारत पढ़ लो काफ़ी है, बाकी मौली साहब जैसा बता देंगे मान लूंगा। कोई हिम्मत होती भी है तो नहीं कर पाता, ऐसा बोल करके डरा दे रहे। फिर उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह रूम के अंदर इंसान पर अजाब क्यों आता है उसका तस्करा किया है ना। अजाब अल्लाह ताला क्यों भेजता है, अजाब क्यों आता है उसका तस्करा अल्लाह ने किया। अल्लाह ने कहा ज़हर अल फसाद फिल बर वल बहर बिमा कसबत अयदिन नास, खुशकी और तरी में लोगों की बदआमालियों की वजह से फसाद फैल गया, इसलिए कि उन्हें उनके बाज करतूतों का फल अल्लाह ताला चखा दे। बहुत मुमकिन है कि वो बाज आ जाएं। अल्लाह ताला अजाब इसीलिए भेजता है क्योंकि लोग जब फसाद बहुत ज्यादा करने लगते हैं, गुनाह बहुत ज्यादा करने लगते हैं, गलत काम बहुत ज्यादा करने लगते हैं, तब अल्लाह ताला अजाब भेजता है ताकि इससे डर करके लोग बाज आ जाएं, है ना। आज जो महामारी, जो प्रॉब्लम्स, जो परेशानियां हमारे सरों पर मौजूद है ना, उसकी कहीं ना कहीं एक वजह यह है कि आज दुनिया के अंदर फसाद बहुत ज्यादा हो गया। आप देखिए ना, इसके आने से पहले और आज भी लोगों को कितना कत्ल किया जा रहा है, मारा जा रहा है, खामखा इसे मार दे रहे हैं फसाद करके, जुल्म के तौर पर एक दूसरे का कत्ल कर दे रहे हैं। कत्ल करना कितना आसान हो गया, पब्लिक के सामने, पब्लिक के बीच में लोग मर्डर कर दे रहे हैं। ये हालत लोगों की हो गई है। असमत दरी के वाकयात कितने सारे हो रहे हैं, है ना, रेप के वाकयात कितने ज्यादा हो रहे हैं, चोरी डकैती कितने ज्यादा हो रहे हैं, नाजायज जमीनों पर कब्जे, गरीबों को सताना, लूटना, कमजोरों को सताना कितना आम हो गया। इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे अजाब भेजता है ताकि इन अजाबों से कम इंसान खौफ में रहे। फिर उसके बाद सूरह लुकमान सूरह है, सूरह लुकमान के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो बहुत खास बात बताई है उसमें लुकमान अलैहि सलाम की नसीहतें। लुकमान अलैहिस्सलाम ना कहें तभी बेहतर है, लुकमान ये जो है बड़े नेक शख्स गुजरे हैं। जाहिर सी बात है जिनकी नसीहतों का, जिनकी बातों का तस्करा अर्श वाला अपने कलाम में करे तो उनके बारे में शक भला हो सकता है ना। जिनकी बातों का तस्करा अल्लाह कुरान मजीद के अंदर करे, जाहिर सी बात है वो बड़ी ही शख्सियत है। लुकमान जो थे ये दरअसल एक गुलाम थे, है ना, गुलाम थे। एक मरतबा उनके आका ने कहा, इनके मैं दिमाग बताना चाह रहा हूं कि कितना फास्ट दिमाग थे, कितना दूर की सोचते थे। एक मरतबा इनके मालिक ने कहा कि जाओ बकरी ज़बह करो और सबसे अच्छी चीज लेकर के आओ, है ना, सबसे अच्छी चीज बकरी में से लेकर के आओ। बकरी ज़बह की, जबान और दिल ला करके दे दिया, है ना, सबसे अच्छी चीज बोले तो जबान और दिल ला करके दे दिया। मालिक ने कुछ नहीं कहा। फिर उसके बाद दूसरे दिन कहा कि लुकमान जाओ फिर बकरी ज़बह करो और सबसे खराब चीज ला करके दो, सबसे खराब चीज। फिर वही जबान दिल ला करके दे दिया। तो कहा कि जब अच्छा बोला था तब भी लाकर यही जबान दिल ला कर रखे थे, अब मैं बुरा बोला हूं तब भी जबान दिल ला करके रखे हो, क्या बात है। तो कहा कि आका देखिए, अगर जबान दिल
अच्छे हैं तो सबसे अच्छे यही हैं, सबसे अच्छे यही हैं, और अगर बुरे हैं तो सबसे बुरे भी यही है ना, बुरे हैं तो सबसे बुरे यही हैं, दिल और जबान पूरा आदमी बेकार हो जाता है ना, और अच्छे हैं तो, और ये दोनों अच्छे हैं तो पूरा का पूरा समझो अच्छा है, और ये दोनों बुरे हो गए तो पूरा का पूरा बुरा है। इसीलिए मैंने दोनों मरतबा ला करके जबान दिली रख, तो मतलब इतने फास्ट दिमाग के थे। अच्छा, अब इनके जो इन्होंने अपने बेटे को नसीहत की है ना, उसका तस्करा अल्लाह ने किया है, बड़ी प्यारी नसीहतें। जल्दी जल्दी शादी करो इंशाल्लाह, और फिर इसके बाद अपने बच्चों को नसीहतें आप लोग भी करो, है ना, जैसे कि लुकमान साहब ने बेटे को नसीहत की है। कहा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने, وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ, और जबकि लुकमान ने वास कहते हुए अपने लड़के से फरमाया, मेरे प्यारे बच्चे अल्लाह के साथ शरीक ना करना, बेशक शिर्क बड़ा भारी जुल्म है। हाँ, सबसे पहली नसीहत यही होना चाहिए कि शिर्क नहीं करना, शिर्क नहीं करना, शिर्क नहीं करना, शिर्क नहीं करना। आज बहुत सारे लोग बोलते हैं ये अहले हदीस वाले ना, बस जब देखो बिदात शिर्क, बिदात शिर्क, बिदात शिर्क। अल्लाह का करम है ना कि हम बिदात शिर्क कहते हैं, क्योंकि शिर्क वो चीज है कि अगर इंसान के अंदर दाखिल हो जाए तो उसकी सारी नेक आमाल को बर्बाद कर दे। आप 1000 नमाजें पढ़ो, कोई नमाज आपकी काबिल कबूल नहीं है अगर शिर्क आपके अंदर मौजूद है। आप 1000 नेकियां करो अगर बिदात मौजूद है तो सब कुछ बेकार है। हम बुनियाद बता रहे हैं, हम वो चीज बता रहे हैं कि जिससे आपकी जिंदगी वायरस से महफूज रहेगी। हाँ, ये वो चीज है, इसीलिए हम बताते रहते हैं कि भाई शिर्क मत करो, शिर्क मत करो, शिर्क मत करो, बिदात मत करो, बिदात मत करो, बिदात मत करो। सबसे पहली नसीहत, मेरे बच्चे कभी शिर्क नहीं करना। क्यों नहीं करना? इसलिए कि शिर्क बड़ा भारी जुल्म है। सबसे बड़ा जुल्म इस दुनिया पर, इस दुनिया के अंदर, इस रूए जमीन पर कोई है जुल्म तो अल्लाह ताला के साथ शरीक ठहराना। सबसे बड़ी नाइंसाफी वाली कोई बात है तो शिर्क है। सबसे बड़ा झूठ अगर है तो शिर्क है। हाँ, वो शिर्क ही है। सोचो अल्लाह ताला कयामत के दिन अल्लाह की मर्जी, बड़े बड़े गुनाहों को भी अल्लाह माफ कर देगा लेकिन शिर्क नहीं माफ करेगा, मुशरिक को नहीं माफ करेगा। क्यों? एक मिसाल अल्लाह ने खुद कुरान में दी है, सूरह नूर वगैरह पढ़िए, वहां अल्लाह ताला ने तस्करा किया है। एक आदमी है, उसकी बीवी है, थोड़ी जबान की तेज हो माफ कर देता है, शौहर जो है माफ कर देता है, खाना वगैरह सही से ना बना पाए तभी माफ कर देता है ना, थोड़ी बेअदब हो, सुस्त हो तभी माफ कर देता है, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। लेकिन अगर उसका हक किसी और को दे तो माफ करता है? क्या किसी मर्द की गैरत गवारा करेगी माफ करे? तब यहां माफ नहीं करता। कितना भी शरीफ आदमी हो यह चीज इंसान बर्दाश्त नहीं करता कि जो मेरा हक है वो किसी और को जाकर के दो तो यह मर्द बर्दाश्त नहीं करता। कितना भी शरीफ हो, कितना भी बर्दाश्त करने वाला हो, सोचिए वो अल्लाह रब्बुल आलमीन जो इतना गैरतमंद है, इंसान से कहीं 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 ज्यादा गैरतमंद, वो अल्लाह रब्बुल आलमीन कैसे बर्दाश्त करेगा? पैदा मैंने किया है, सर कहीं और जाकर झुकाए। हाँ, जिंदगी मैंने दी है और नाम किसी और का ले, बेटा मैंने दिया है नाम किसी और का ले, बकरा मैंने दिया है जबे किसी और के नाम से करे, हाँ वो अल्लाह कैसे बर्दाश्त करेगा? इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा हर गुनाह माफ कर सकता हूं मगर शेर कभी नहीं। फिर उसके बाद आगे जिक्र किया गया, या बुनैया अकिमिस सलात व अमुर बिल मारूफ वनहा अनिल मुनकर वस्बिर अला मा असाबक इन ज़ालिका मिन अज़्मिल उमूर। ऐ मेरे प्यारे बेटे, तू नमाज कायम रखना, अच्छे कामों की नसीहत करते रहना। कितनी प्यारी नसीहत है ना, नमाज कायम रखना और अच्छी अच्छी बातें लोगों को बताते रहना, बुरे कामों से लोगों को मना करते रहना, और जो मुसीबत आ जाए, क्योंकि जब अच्छा काम करने के वास्ते बोलोगे बुरा काम मत करो ये बोलोगे तो मुसीबत तो आएगी, लोग कुछ भी बोलेंगे आपका, क्या बोलते रहते जी तुम, चलो बस्ती में ऐसे ही होता है, आप एक मरतबा बोल दिए चलो, दो मरतबा, तीसरी मरतबा तो नहीं बोला, क्या बोलते रहते तुम, मैं ऐसे ही करता हूं, मेरे पीछे पड़े हुए। तो ये अच्छा अच्छी बात बोलना किसी को, बुरी बात से रोकना किसी को, इसमें तकलीफें आपको झेलनी ही पड़ेगी,
इसीलिए लुकमान अली सलाम जो है, लुकमान साहब जो है, अपने बेटे को कह रहे हैं जो मुसीबत तुम पर आए उस पर सब्र करना, यकीन मानो ये बड़े ताकीदी कामों में से है, हिम्मत वाले कामों में से है। हाँ, अच्छी बात बताना, लोगों को बुरे काम से रोकना, ये हर कोई नहीं कर पाता है। कितने सारे लोग हैं सर झुकाकर चले जाते हैं, जान दो उनका अमल उनके साथ, मेरा अमल मेरे साथ, है नहीं, हर कोई नहीं कर पाता। फिर कहा वला तुसाइर खद्दक लिन्नास वला तमशी फिल अर्ज मरहा, लोगों के सामने अपने गाल ना फुला, मतलब गाल मत फुला, हमेशा एकदम वो बनकर मत बैठे रहो, जैसे बहुत सारे लोग होते ना, मतलब दिखाते कि मैं हूं, अब वो क्या है कि इंसान की क्या औकात, ना खुद से पैदा हो सका है ना खुद से मर सकता है ना, अल्लाह ताला ने पैदा किया फिर एक दिन मर जाएगा, दूसरे लोग गुसल देंगे, कफनाएंगे, दूसरे लोग उठा करके ले जाकर दफन करके आएंगे, खुद कुछ नहीं कर सकता, वो इंसान अकड़ करके यूं बैठा रहता। बहुत सारे लोग तो मजलिस के अंदर अजीब से स्टाइल से बैठते, यानी मैं हूं, मुझे देखो, मैं हूं फला साहब हूं, बड़ा आदमी हूं। तो कहा लोगों के सामने अपने गाल मत फुना, ये स्टाइल उस्टाइल मत मारना बेटे, और जमीन पर इतरा कर नहीं चलना, अकड़ करके नहीं चलना, सीना तान करके नहीं चलना। आज हमारे भाइयों को देखो जरा जिम उम जा करके, है ना, जिम गए बोले तो हाफ ही टी शर्ट उनको मिलती मार्केट के अंदर, फुल टी शर्ट तो मिल ही नहीं सकती, क्यों, उनको ऐसा लगता है कि फुल टी शर्ट पहनना उनके लिए आराम हो गया है, क्योंकि फुल टी शर्ट पहनेंगे तो फिर बॉडी दिखेगी कैसे, या टाइट कपड़े नहीं पहनेंगे तो बॉडी नजर कैसे आएगी, इसीलिए वो कंपल्सरी अब जिम जा रहे हैं ना तो महसूस होना, लोगों को जानकारी देना वो कि मैं जा रहा हूँ जिम, है ना, बताने के वास्ते जरा चलते, और ऐसा चलते सीना उना निकाल करके स्टाइल से। बसा औकात नमाज में भी कितने सारे लोगों को देखो यूं ठहर, यानी किसके सामने आप ठहर रहे हो, कॉमन सेंस, आजिजी होनी चाहिए, बहुत ज्यादा झुका हुआ नहीं रहना चाहिए, आजिजी होनी चाहिए अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने, है ना, उसके सामने ठहर रहे हो आप। तो कहा जमीन पर इतरा करना चल, किसी तकब्बुर करने वाले शेखी खोरे को अल्लाह ताला पसंद नहीं फरमाता, जो तकब्बुर करता है ना, घमंड करता है, अल्लाह ताला उसको पसंद नहीं करता। खुद नबी रहमत सल्लम ने फरमाया एक हदीस के अंदर कि जिसके दिल में राई के दाने के बराबर, राई जानते हो, वो छोटा सा बारीक सा होता है, देखो दाना, इतना सा दाना होता है, फेंक दो तो नजर नहीं आएगा इतना सा, अगर उसके बराबर भी किसी के दिल में गुरूर हो, घमंड हो, वो जन्नत के अंदर नहीं जा सकता है। हाँ, वो जन्नत के अंदर नहीं जा सकता है। इसीलिए कहा तकब्बुर से बचना, किसी शेखी खोरे को, तकब्बुर करने वाले को अल्लाह पसंद नहीं करता। अपने बच्चे को नसीहत कर रहे हैं फिर उसके बाद क्या कह रहे हैं वक्सिद फी मशीका वक्जुज मिन सौतिका इन्न अनकरल अस्वात लसौतुल हमीर, अपनी रफ्तार में मियाना रवि अख्तियार कर, जब चलो तो दरमियानी चाल, बहुत स्लो भी नहीं ऐसा कि मरीज हो, है नहीं, और ऐसा भी नहीं कि बस हाथ दिखा रहे हो कि मैं ही हूं। आज बहुत सारे लोगों को देखो टिकटॉक पर और दूसरे पर वीडियोस बनाते, देखो ऐसा स्टाइल से चल रहे हैं, दिखा रहे हैं ना, ऐसा स्लो मोशन में, है नहीं। कहा अपने बच्चे से अपनी रफ्तार में मियाना रवि अख्तियार कर, है ना, ये दिखावे की चाल, अकड़ की चाल, शोबाजी, ऐसा बिल्कुल नहीं करना बेटा। और अपनी आवाज पस्त करना, मीडियम रखना, बहुत ज्यादा हम बोल रहे हैं, हम कर रहे हैं, ये वाली जबान नहीं होना चाहिए, मैं बोल दिया तो बोल दिया, मेरी बात तो मेरी बात, ऐसा कुछ भी नहीं। इसीलिए कि देखो अगर बहुत जोर से बोलना खूबसूरत होता, और अकड़ करके बोलना, बहुत जोर से बोलना होता ना, बहुत सारे लोग मजलिस के अंदर बहुत जोर से बोलते ताकि सब लोग खामोश हो जाएं, हम ही हैं बस, हमारी ही बात रहना, किसी और की बात नहीं रहना। तो कहा अगर जोर से बोलना अच्छा होता तो गधे की आवाज सबसे अच्छी मानी जाती, क्योंकि बहुत जोर से बोलता है गधा, बहुत जोर से चीखता है, अगर ऐसा बोलना बहुत अच्छा माना जाता तो गधे की आवाज सबसे खूबसूरत मानी जाती, लेकिन सबसे सूरत बद यानी बहुत बुरी आवाज किसकी है, गधे की आवाज। अल्लाह ने कहा इन अनकरल अस्वाति लसौतुल हमीर, है ना, औज बिल्लाह मिन शैतान रजीम पढ़ना चाहिए गधे की आवाज सुन करके, है ना। तो अगर अच्छी आवाज होती तो गधे की आवाज सबसे अच्छी मानी जाती फिर उसके बाद अल्लाह तबारक तआला ने आयत नंबर 20 के अंदर सूरह लुकमान के एक बात बहुत बेहतरीन बताई है। ये बात बात पर बहुत सारे आप देखते होंगे उलमा ऐसे हैं, आप वीडियोस देखते होंगे, हर बात पर कसम खाते,
हर बात पर चैलेंज करते, मैं चैलेंज देता हूं कोई करके बताए, मैं चैलेंज देता हूं दिखा करके बताए। ये जो बात बात में ऐसा करते हैं ना, ये इस बात की दलील होती है कि उनके पास इल्म नहीं है। जिनके पास इल्म होता है ना, वो ऐसी गुफ्तगू नहीं करते। हर बात में कसम खाने की जरूरत नहीं है, उनको पता है मैं झूठ बोल रहा हूं, इसलिए लोगों को यकीन दिलाने के बाद कसम खा रहे होते हैं ताकि लोग यकीन कर लें। अब देखो कितने सारे उलमा हर चार जुमले में अल्लाह की कसम खा करके कहता हूं ये बात सही है। अगर सही है तो आपको कसम खाने की जरूरत ही नहीं है। आप सीधे कुरान हदीस सुनाइए, हवाला दीजिए, है ना, और बात बात पर मुनाजरा चैलेंज ये जो सही आलिम होता है ना नहीं देता है, नहीं देता है। अब देखिए इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह, इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह, इमाम दाऊद रहमतुल्लाह अलैह, सारे मुहद्दिसीन इतने बड़े बड़े गुजरे हैं, ये लोग चैलेंज नहीं करते थे, आए कोई मुझसे बहस कर ले, आए कोई मुझसे मुनाजरा कर ले, मैं तैयार हूं, बस मैं रहूंगा, कैमरा सामने रखा रहेगा, बस मस्जिद के अंदर बैठ करके और रूम में बैठ कर बात कर लेते हैं, जो कैमरा रहेगा सच बोलेगा, रिकॉर्डिंग हो। जो अच्छा आलिम रहता है ऐसा करता ही नहीं। अल्लाह ने फरमाया, अल्लाह ने कहा मन युजादिलु फिल्लाहि बिगैर इल्मिन वला हुदन वला किताबिन मुनीर, बाज लोग अल्लाह के बारे में बगैर इल्म के, बगैर हिदायत के, बगैर रोशन किताब के झगड़ा करते हैं। झगड़े वाली बात जरूर लेकर के आएंगे जबकि उनके पास दलील नहीं है, बगैर इल्म के, इल्म नहीं है, मगर बातें बड़ी बड़ी करेंगे, झगड़ा करेंगे, बड़ी बड़ी बातें करेंगे, और इल्म उनके पास नहीं रहेगा। जिनके पास इल्म होता है वो शोबाजी नहीं करते, दिखावा नहीं करते। फिर उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क़यामत का एक मंजर बयान किया है। अल्लाह रब्बुल आलमीन क़यामत की हौलनाकियों से हम तमाम लोगों को महफूज फरमाए, जिंदगी सुकून से गुजारे और आलम बरज़ख़ सुकून से गुजारे, अल्लाह ताला और जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम इनायत फरमाए। अल्लाह ने फरमाया सूरह लुक़मान में या अय्युहन नास तक़ू रब्बकुम वख़्शौ यौमन ला यज़ी वालिदुन अन वलदिही, लोगो अपने रब से डरो और उस दिन का खौफ करो जिस दिन बाप अपने बेटे को कोई नफा ना पहुंचा सकेगा। हाँ, वो बाप कि जिन बच्चों के खातिर ना धूप देखता है, ना बारिश देखता है, हाँ ना दिन रात देखता है, मेहनत करता है, मशक्क़त करता है। आदमी को खुद को अकेले पालना हो ना क्या दिक्कत है, आदमी इतनी मेहनत क्यों करता है, नींद आ रही है मगर सोता नहीं है, मेहनत करता मशक्कत करता है क्यों, इसीलिए कि वो सोचता है कि मेरे बच्चे सुकून से रहें, आराम से रहें। लेकिन यही बाप जो दुनिया के अंदर बच्चे को ज़रा से तकलीफ हो जाए आंखों में आंसू लेकर फौरन हॉस्पिटल की तरफ भागता है, यह हॉस्पिटल से वो हॉस्पिटल, वो हॉस्पिटल से वो हॉस्पिटल, दिन रात एक कर देता है अपने बच्चे की थोड़ी सी तकलीफ पर तड़प उठता है, ये बाप उस दिन अपने बेटे को कुछ नहीं कर सकता, अपने बेटे के लिए कुछ भी नहीं कर सकता, और ना बेटा अपने बाप का जराफी नफा करने वाला होगा। उस दिन का खौफ करो, अल्लाह ने कहा उस दिन का खौफ करो लोगों कि जिस दिन एक बाप अपने बेटे को जर्रा बराबर नफा नहीं दे सकता और ना बेटा अपने बाप को जर्रा बराबर नफा दे सकता है। हाँ, जो आपके पास खुद का अमल है वही आपके काम आने वाला है। फमन यामल मिसकाल जर्रतिन खैरन यरा वमन यामल मिसकाल जर्रतिन शर्रन यरा, जो एक अच्छा काम भी लेकर आएगा वो भी नहीं छोड़ा जाएगा, उसको बता दिया जाएगा हाँ भाई तुम ये अच्छा काम करके आए, कोई जर्रा बराबर बुराई करके आएगा वो भी बता दिया जाएगा कि हाँ ये बुराई करके आए, कोई किसी का बोझ नहीं उठाएगा वहां पर, ये ख्याल दिल से निकाल दो फलां का दामन पकड़ कर चले जाएंगे, फलां सहारा बन जाएंगे, नहीं, जब खुद का अमल आपके पास होगा तभी आप बच सकते हैं, तभी हम बच सकते हैं, है ना। तो खुद तैयारी कीजिए, खुद का अमल होना चाहिए। इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस आयत के अंदर जिक्र कर दिया कि ये धोखे में मत रहो, धोखे में मत रहो। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कह दिया याद रखो अल्लाह का वादा सच्चा है, देखो तुम्हें दुनिया की जिंदगी धोखे में ना डाले और ना धोखेबाज शैतान तुम्हें धोखे में डाल दे। आज लोग धोखे में हैं, अमल नहीं कर रहे हैं, फलां पीर साहब के हाथ पर बयात कर लिए, बोलते हैं मैं उनका मुरीद हूं, उन्हों जन्नत में जाएंगे, उनके जितने सारे मुरीद होंगे वो सब जन्नत में जाएंगे, और जुब्बा कुब्बा पहन करके साफा बांध करके चीखने वाले मौली साहब लोग भी आज यूट्यूब पर आकर के जलसे जुलूस में आकर बोल देते हैं शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह का जो मुरीद बन जाए उनके बारे में कहा गया है जो उनकी गली से गुजर जाता था वो भी जन्नती है, खत्म। अब क्यों कोई आदमी नमाज क्यों पढ़ेगा, रोजा क्यों रखेगा भाई, जब उनकी गली से गुजर जाने से जन्नत मिल जाएगी तो रोजा नमाज करने की क्या जरूरत है, क्या जरूरत है। तो ऐसी बातें सुन सुन करके धोखे में मत आइए।
अल्लाह ने यहां पर कह दिया तुम्हें दुनिया की जिंदगी धोखे में ना डाले और ना धोखेबाज शैतान तुम्हें धोखे में डाले। हाँ, कि ख्वाब गफलत में पड़े रहो, मौत का फरिश्ता आए और फिर उसके बाद खत्म मामला, फिर वहां जाकर पछताना पड़े और कहो कि अल्लाह ताला बस एक मोहलत दे दे, अब की बार जाऊंगा तो बहुत कुछ करके आऊंगा, मगर कल्ला हरगिज नहीं, कोई मौका नहीं दिया जाएगा, फर्स्ट एंड लास्ट, क्योंकि मौत का वक्त मुकर्रर है। सूरह सजदा सूरह मौजूद है किस बारे में, अल्लाह ने फरमाया कुल यतवफाकुम मलकुल मौत अल्लज़ी उक्किल बिकुम ثم الى ربكم ترجعون, اے نبی کہہ دیجئے تمہیں موت کا فرشتہ فوت کرے گا جو تم پر مقرر کیا گیا ہے, پھر تم سب اپنے پروردگار کی طرف لوٹائے جاؤ گے۔ یہ آیت جھوڑنے کے لیے کافی ہے, ایک ٹائم اللہ نے مقرر کر دیا ہے, ہم جو ٹائم گزار رہے ہیں بس اس کے قریب ہوتے جا رہے ہیں, اس کے قریب ہوتے جا رہے ہیں مرنے کے, پھر ایک دن ایسا آئے گا کہ لوگوں کو بتایا جائے گا مولانا وسیم الرحمان سراجی صاحب کا انتقال ہو گیا ہے, نماز جنازہ اتنے بجے پڑھی جائے گی, ہاں جو کچھ ہم نے کیا ہے وہی ساتھ میں لے کر کے جائیں گے, یہ دنیا کی زندگی لہو لیب یہ ساری چیزیں یہیں رہ جائیں گی, آل اولاد سب کچھ لوگ غسل دیں گے کفن دیں گے اٹھا کر لے کر کے جائیں گے, یہی زندگی۔ اللہ نے کہہ دیا موت تمہیں موت کا فرشتہ فوت کرے گا, ایک وقت مقرر کر دیا گیا ہے تمہارے لیے, اس سے نہ ذرہ پیچھے نہ اس سے ذرہ آگے, وہ ٹائم جو فکس ہے وہ ہوگا اور جہاں لکھا ہوا وہیں ہوگا۔ اگر لکھا ہوا کہ تمہارا انتقال دبئی میں ہوگا تو اللہ رب العالمین ایسا سبیل ایسا راستہ پیدا کرے گا, تم جاؤ گے دبئی پھر وہاں تمہارا انتقال ہوگا, ہے نا, جہاں ٹائم لکھا ہے وہاں آپ کو جانا ہی پڑے گا, جو سبب جو ذریعہ اللہ تعالیٰ نے مقرر کیا ہے وہ تو ہوگا ہی, بس مرنا ہی ہے۔ پھر اس کے بعد اللہ رب العالمین نے نیک لوگوں کی صفات کا تذکرہ کیا ہے سورہ سجدہ کے اندر, اللہ نے فرمایا انما یؤمن بآیاتنا الذین اذا ذکروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون, ہماری آیتوں پر وہی ایمان لاتے ہیں جنہیں جب کبھی ان سے نصیحت کی جاتی ہے تو سجدے میں گر پڑتے ہیں, اچھے بندے وہ ہوتے ہیں مان لیتے ہیں, سجدے میں گر پڑتے ہیں اور اپنے رب کی حمد کے ساتھ اس کی تسبیح پڑھتے ہیں اور تکبر نہیں کرتے ہیں۔ اللہ کے جو اچھے بندے ہوتے ہیں ان کے اندر کبھی بھی تکبر نہیں دیکھیں گے, غرور گھمنڈ ان کے اندر نہیں دیکھیں گے۔ تتجافا جنوبهم عن المزاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون, ان کی کروٹیں اپنے بستروں سے الگ رہتی ہیں, اس طرح نہیں سوتے ہیں کہ بس سو گئے تو سو گئے دنیا کچھ پتا نہیں ہے, نہیں سوتے ہیں مگر ان کا دل جاگتا رہتا ہے, وہ فکر میں لگے رہتے ہیں تہجد کی نماز چھوٹنے نہ پائے, اتنے گہری نیند نہیں سوتے اللہ کے بندے کہ سب کچھ چھوٹ جائے, فجر کی نماز صبح 7 بجے آنکھ کھلے اس کے بعد مسجد میں آ کر بولے امام صاحب ظہر کی نماز میں آ کر کے, کہ وہ فجر کی نماز میں نہیں پڑھا تھا, صبح 8 بجے آنکھ کھلی, ہے نا, اللہ کے بندے اس طریقے سے نہیں سوتے ہیں بلکہ ان کی کروٹیں اپنے بستروں سے الگ رہتی ہیں, یعنی بستر پر رہتے ہیں لیکن پھر بھی اس ٹینشن میں رہتے ہیں, یہ رہتی ہے ذہن کے اندر بات کہ اتنی گہری نیند نہیں سونا ہے کہ نماز چھوٹ جائے, اس کی فکر لگی رہتی ہے, اپنے رب کو خوف اور امید کے ساتھ پکارتے ہیں خوف بھی رہتا ہے غلط کروں گا تو اللہ سزا دے گا, اور اچھے کام کرتے رہتے ہیں اس لیے امید رہتی ہے کہ انشاءاللہ رحمان رحیم ہے میرا رب مجھے معاف فرما دے گا, خوف اور امید دونوں ان کے اندر موجود رہتا ہے۔ آج بہت سارے لوگ ہیں کہ بس خوف ہی خوف ہے, کچھ لوگ آئے ہیں بالکل خوف نہیں خالی رحمت ہی رحمت ہے, بولتے ہیں اللہ تعالیٰ 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والا ہے, ہماری ماں ہم کو اتنا چاہتے ہیں, تو سوچو اللہ تعالیٰ 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والا ہے, بھلا جہنم میں کیسے ڈالیں گا, وہ کتنا بھی غلط کر لو اللہ نہیں ڈالے گا جہنم کے اندر, اللہ رب العالمین رحمان رحیم ہے بے شک لیکن جبار و قہار بھی ہے, ہاں مارنے والا بھی ہے سختی سے, اللہ کا ایک نام بھول جاتے ہیں, اللہ تعالیٰ رحمان رحیم ہے لیکن ساتھ ساتھ سزا بھی دینے والا اللہ رب العالمین نے, جس طرح جنت اللہ نے بنائی ہے ویسے جہنم بھی اللہ تعالیٰ نے بنائی ہے, رحمت دکھانے کے لیے جنت ہے اور عذاب دکھانے کے لیے جہنم ہے, دونوں کو اللہ رب العالمین نے بنایا ہے نا۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا فلا تعلم نفس ما اخفي لهم من قرۃ اعین جزاء بما كانوا يعملون, کوئی نفس نہیں جانتا جو کچھ ہم نے ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک ان کے لیے پوشیدہ کر رکھی ہے, کوئی نہیں جانتا, یہ کیا مطلب, ہم نے ایسے لوگوں کے لیے, اس سے پہلے کس کا تذکرہ ہوا, اچھے لوگوں کا ہے نا, جو لوگ رات میں اٹھ کر تہجد کی نماز پڑھتے ہیں, تہجد کی نماز پڑھنے والے,
अल्लाह ताला ने फरमाया कोई नहीं जानता कि हमने ऐसे लोगों के लिए क्या क्या छुपा करके रखा है। हाँ, जन्नत, जन्नत आंखों की ठंडक, खाली देख लो तो आंखें ठंडी हो जाएं। हाँ, इसमें जाना तो कमाल की बात है, खाली देख लो नेमतों को तो आंखें ठंडी हो जाए, है ना। जहाँ से हमारी सोच ख़त्म होती वहाँ से जन्नत की नेमतें शुरू होती। इसीलिए मुफस्सरीन ने कहा कि पहली चीज़, जो शख्स कुरान पढ़ता है उसके अंदर ना तकब्बुर नहीं आता। जो कुरान पढ़े, समझ करके पढ़े, उसके अंदर कभी तकब्बुर नहीं आएगा, क्योंकि कुरान जो है इंसान की औकात बताता है कि तुम क्या हो, है ना, तुम क्या हो, तुम कौन हो, क्यों आए हो, कहाँ जाना है, ये कुरान बताता है। इसलिए ऐसा शख्स जब जान ले कि मैं क्या हूँ, कहाँ से आया हूँ, क्या करना है, कहाँ जाना है, क्या मेरा रिजल्ट है, क्या मेरा इख्तिताम है, तो तकब्बुर क्यों करेगा, तकब्बुर उसके अंदर पैदा ही नहीं होगा, अपनी हकीकत जब जान ले। और दूसरी चीज़, जो शख्स रिस्क के मामले में परेशान हो ना, उसको चाहिए तहज्जुद की नमाज पढ़े। तहज्जुद की नमाज आदमी पढ़े, खुलूस से दिल से अल्लाह से दुआएं मांगे, और तहज्जुद की नमाज खास तौर से पढ़े। फ़राइज तो पढ़े ही पढ़े, जब तहज्जुद की नमाज पढ़ेगा तो फ़र्ज़ क्यों नहीं पड़ेगा, फ़राइज तो पढ़े ही पढ़े, तहज्जुद की नमाज पढ़ेगा तो इंशाल्लाह उसके रिस्क का मामला अल्लाह रब्बुल आलमीन खुद हल कर देगा। जैसे अल्लाह ने यहाँ पर कहा है कि जो लोग रातों में उठ करके जब नमाज पढ़ते हैं, ऐसे लोगों के लिए हमने वो कुछ छुपा रखा है कि जिनको आंखें देख ले तो ठंडी हो जाए। अल्लाह ताला हम तमाम लोगों को कहने सुनने से ज़्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए।